में से किसी ने पढ़ा है? वो लैंग्वेज आज की इंग्लिश नहीं है। दाई दाओ हार्ट, वो आज की इंग्लिश है। तो जब आपको शेक्सपियर को करंट सिनेरियो में पढ़ना है तो उसका एक काइंड ऑफ ट्रांसक्रिप्शन पढ़ना पड़ता है, ये कहना क्या चाह रहे हैं, क्योंकि करंट लैंग्वेज थोड़ा डायनेमिक्स चेंज हो गए। इस वजह से स्मृतियों के ऊपर भाष्य लिखने पड़े। वक्त बदल गया, लैंग्वेज बदल गई, लोगों के कॉन्डक्ट्स बदल गए, तो करंट सिनेरियो के लिए भाष्य टीका कमेंट्रीज डाइजेस्ट वर रिटन। और जो दो मेजर स्कूल्स हिंदुइज्म के इंडिया में प्रिवेल करते थे स्टैट्यूटरी कोडिफाइड लॉ आने से पहले, वो दो शाखाएं थी, कौन सी? मिताक्षर, दायभाग। मिताक्षर और दायभाग, ये कहां से आए? ये आए उन भाष्य और टीका से। दो बड़े इंपॉर्टेंट भाष्य इतिहासकारों को मिले ढूंढने पर। एक भाष्य है विज्ञानेश्वर का लिखा हुआ, जो उन्होंने याज्ञवल्क स्मृति के आधार पर लिखा है। याज्ञवल्क स्मृति के आधार पर लिखा हुआ भाष्य का नाम क्या था? विज्ञानेश्वर द्वारा लिखे हुए याज्ञवल्क स्मृति के भाष्य का नाम था मिताक्षर। दैट भाष्य टाइटल वॉज मिताक्षर। और उस भाष्य के आधार पर देश के जो लोग अपनी हिंदूज जो उसको फॉलो करते हैं, वो कहा जाता है मिताक्षर स्कूल ऑफ लॉ, दे आर फॉलोइंग। इसी तरह जिमूतवाहन ने बहुत सारी स्मृतियों को अध्ययन करके जो भाष्य लिखा, जिमूतवाहन द्वारा लिखे हुए भाष्य का नाम है दायभाग। और इंटरेस्टिंगली दायभाग डील्स विद अ वेरी लिमिटेड एरिया लाइक इनहेरिटेंस एंड पार्टीशन, दैट्स इट। नाम से ही पता चलता है दायभाग मतलब, दाय मतलब द वर्ड दाय केम आउट ऑफ देय, टू गिव, टू बी गिवन, दाय। द वर्ड दे मीन्स You are obliged to give. इतना देय है, this is to be given. From देय it became दाय. और भाग means portion. तो आपकी property का जितना portion दूसरों को देना बनता है, that is दाय भाग. Because it deals with a very limited area of inheritance and partition only. The Daibhag concept is followed in eastern part of India, particularly Bengal and Assam. And when I say Assam, it includes the larger Assam before those small states of northeast were created, because they were created out of Assam. And the rest of India is governed by Mitakshar. And Mitakshar is a larger commentary which deals with all the issues, all the areas of principles of Hinduism. Unlike Daibhag, which deals only with inheritance and partition, Mitakshar deals with all areas. And because it's a big commentary dealing with all areas, it, with the invent of time, there were some schools created in Mitakshar, and there are four sub-schools of Mitakshar. Char upshakhaen ban gayin. Kaun si char upshakhaen ban gayin? Banaras, Mithila, Bombay, aur Madras. Aur interestingly, agar aap dekhenge,
So Banaras is northern India. Mithila, although northern Bihar, but slightly eastern part. Bombay, western part. And Madras, southern part. So char dishaon ke char sub school create ho rahe. And even today, I mean, till codified law came, which finally unified the law for all across India, northern part of India was governed by Banaras school, Banaras Mithakshar Shakha. Bahut chota sa Mithila ka northern Bihar ka area was governed by Mithila Shakha of Mithakshar. Maharashtra Gujarat was governed by Bombay Shakha, which was also called Maharashtra Shakha of Mithakshar. Or Sara South was governed by Dravid Mithakshar, jisko baad mein Madras kehne lage. Wo pehle Dravid Mithakshar kehlata tha. Aur isiliye Mithakshar law se governed hone ke bawajood aapko South ke thode ritual different lagenge, North ke thode different lagenge, West ke thode different lagenge. Rituals change ho gaye na, kyunki sab schools bante gaye. Some historians opine that Daya Bhag jo school aaya wo bhi Banaras school se emerge हुआ और उसको और modify करके उन्होंने दाय भाग बना दिया. But that is debatable. तो ये मैंने आपको तीसरा classification बताया sources का. और चौथा परंपरा, traditions, customs. पहला हुआ श्रुति, दूसरा स्मृति, तीसरा भाष्य टीका और चौथा परंपरा, कस्टम्स, ट्रेडिशंस. अब ये परंपरा क्या होता है? परंपरा वक्त के साथ जो प्रैक्टिस चली आ रही है वो परंपरा. परंपरा बनती कैसे है इस पर कभी ध्यान दिया आपने? सुना जरूर होगा. आप अपने दोस्तों से भी बात करेंगे तो वो कहते हैं हमारे यहां तो ऐसे होता है, कहते हैं ना. और दूसरा बोलता क्या बात कर, ऐसे होता है हमारे यहां तो ऐसे नहीं होता. अरे भाई तुम मिताक्षरी लॉ से सब गवर्न, फिर हमारे तुम्हारे क्या है. ये कस्टम है, ये ट्रेडिशंस है. तो चार तरह के कस्टम्स क्लासिफाई किए गए हैं. लोकल कस्टम, एरिया वाइज हर एरिया का अलग अलग कस्टम होता है. पहला क्लासिफिकेशन लोकल कस्टम. दूसरा क्लासिफिकेशन कास्ट कस्टम. हमारी कास्ट में ऐसा होता है. तो लोकल एरिया से नीचे उतरे तो कास्ट कस्टम, उससे और नीचे आ गए और छोटी यूनिट बनाई तो फैमिली कस्टम. हमारी फैमिली में ऐसी परंपरा है. और चौथा कैटेगरी है प्रोफेशनल कस्टम, किसी पर्टिकुलर व्यवसाय का ऐसा कस्टम है. जैसे जो सोने का व्यापार करते हैं उनके दुकान में झाड़ू लगाने वाले को पैसे नहीं मिलते, उसे पैसे देने पड़ते हैं. ये पता है आपको? झाड़ू लगाने के लिए क्यों पैसे देने पड़ते हैं? क्योंकि वो उम्मीद करता है कि जब मैं झाड़ू लगाऊंगा तो शायद थोड़ा बहुत सोने का पाउडर जो ये दिन भर अपना काम कर रहे हैं वो मुझे मिल जाएगा और मैं उसको कन्फाइड करके जो बेचूंगा दैट इज मोर देन द सैलरी विच एनी अदर प्लेस आई गेट. तो ये उस व्यवसाय का ट्रेडिशन है. आज सोने के व्यवसाय के लोगों के यहाँ जो झाड़ू भी लगा रहा है वो पैसे देता है, लेता नहीं. दुनिया भर का ट्रेडिशन है जो झाड़ू लगाए वो पैसे मिलते हैं, वहां वो देता है क्योंकि ही नोज ही कैन अर्न मोर बाय कलेक्टिंग इट एंड लीगली कलेक्टिंग इट. तो ये व्यवसाय का कस्टम हो गया. यू आर गेटिंग इट? तो भाई जब मिताक्षर लॉ के तीन स्टेप्स मैंने आपको बता दिए, श्रुतियां हैं, स्मृतियां हैं, ये भाष्य टीका है जिनके आधार पर मिताक्षर दाय भाग बन गया, तो ये कस्टम कहां से नए क्रिएट हो गए? इनका भी तो कुछ लॉजिक होना चाहिए ना.
बड़ी फनी सी चीज मैंने पाई कि जब आप बहुत सारे ट्रेडिशंस ऑब्जर्व करते हैं तो आपको लगता है क्यों हो रहा है ऐसा, इसका कुछ लॉजिक नहीं समझ में आया। जैसे अभी नवरात्रि आने वाले हैं तो मैं अपनी पत्नी के मायके के इलाके में एक बार इनवाइटेड था, उनके यहाँ एक पंडाल रखा गया था दुर्गा जी का। वहां मैंने देखा कि सारे लोग जब आके पूजा कर रहे हैं तो एक हवन कुंड जल रहा है और उसमें लाके नारियल डाल रहे हैं। आपने भी देखा होगा शायद, पर क्वेश्चन नहीं आता आपके मन में, मेरे मन में आता है। मैंने कहा भाई ये नारियल क्यों डाल रहे हैं, और वो जला रहे हैं उसको, उसमें नारियल डाल के मतलब हवन कुंड में, और पूजा पाठ किया और सोचा कि बस दुर्गा जी प्रसन्न, वरदान मिलेगा और देखो अब अगले बार मेरी क्या होने वाला है तरक्की। अगले साल फिर आके नारियल जला देते। तो मैंने क्वेश्चन किया वहां के ऑर्गेनाइजर से कि ये लॉजिक क्या है, ये नैन साहब ट्रेडिशन है, वो हमारा परंपरा है। इस बात से दिमाग में आया कि परंपरा का लॉजिक ही नहीं बताता कोई। आप ट्राई कर लीजिएगा, किसी भी ऊटपटांग अटपटी कोई चीज आपको दिखे तो आप पूछिए कि ये क्यों हो रहा है। ज्यादा बात नहीं करने का, चुपचाप करने का, ऐसा क्वेश्चन करना बराबर नहीं है ना, भगवान का काम है, करो करो जलाओ नारियल, तो आंसर नहीं मिलता। और हम ट्रेंड लॉयर लॉजिक ही ढूंढना चाहते हैं, हर चीज का लॉजिक जानना चाहते हैं। एक लड़की ने खरगोश पाला, खरगोश समझते हैं, रैबिट, उसको वो बड़ा अच्छा लगता था, तो वो उसके साथ खेलती थी, कूदती थी, बढ़िया वक्त बीतता था।